नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक एम्पलीफायर आया है जो कि आहूजा की एम्पलीफायर है दोस्तों। और इसमें दोस्तों हम ऑक्स 2 पर हम कनेक्ट करके रखे हैं मोबाइल के साथ, लेकिन देख सकते हैं दोस्तों इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आहूजा की इस एम्पलीफायर में हमें नो साउंड की प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों हम इसे ओपन करते हैं और इसे टेस्ट करते हैं। पहले दोस्तों कहाँ से प्रॉब्लम हुआ है जिसकी वजह से हमारी एम्पलीफायर जो है दोस्तों नो साउंड में चला गया है। तो दोस्तों सभी दर्शकों से छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो हमारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सबसे पहले हम स्क्रू जो लगे हुए हैं दोस्तों सभी को हम ओपन कर लेते हैं और उसके बाद दोस्तों देखते हैं इसमें कहाँ से प्रॉब्लम हुआ है। लेकिन दोस्तों पावर एलईडी लाइट जो है दोस्तों ये पावर हमारी जल रही है, लेकिन इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम है। तो हम ऑक्स 2 पर हम कनेक्ट करके रखे हैं और ऑक्स 1 जो है दोस्तों हमारी ये वॉल्यूम टूट चुका है। तो चलिए हम इसे देखते हैं, ओपन करते हैं सबसे पहले स्क्रू को। तो सबसे पहले सभी नोब को हम निकाल लेंगे बाहर दोस्तों। इसमें हमें लगता है कि मास्टर वॉल्यूम जो है दोस्तों ये पूरा हिल रहा है। अगर इसी की वजह से अगर प्रॉब्लम हुआ होगा तो देखना पड़ेगा दोस्तों। तो चलिए हम सबसे पहले ओपन करते हैं, उसके बाद हम इसे देखते हैं, टेस्ट करते हैं। तो सभी नोब को हम बाहर निकाल देंगे। और यहाँ से भी स्क्रू को हमें खोल के बाहर निकाल लेना है। चलिए देखते हैं, हमें लगता है इस मास्टर वॉल्यूम में ही कुछ डिस्टर्ब आई है। तो जितने भी पेज थे इस एम्पलीफायर पर लगी हुई सभी को हमें ध्यानपूर्वक से इस तरह से खोल देना है। तो ये एम्पलीफायर का जो ढक्कन थी इसे हम ओपन कर चुके हैं और देख सकते हैं दोस्तों ये जो वॉल्यूम, ये मास्टर वॉल्यूम जो हमें दिख रहा है दोस्तों, ये हमें लग रहा है दोस्तों ये इसका जो सॉकेट है दोस्तों, ये सॉकेट ये वायर से ये छूट चुका है। हमें लगता है ये वॉल्यूम हमारी ख़राब हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों यहाँ जो 3 तार लगी हुई है ये भी हमें खुला हुआ दिखाई दे रहा है एक वायर। अगर इसे जोड़ने से भी हमारी वॉल्यूम नहीं आती है तो इस रीजन में हम क्या करेंगे दोस्तों, इस वॉल्यूम को ही रिमूव कर देंगे, क्यों ये पूरा सेट हिल रहा है। देख सकते हैं दोस्तों ये तार आपस में जब सटती है दोस्तों तो ये खरखराहट सी आवाज़ भी आती है। लेकिन दोस्तों कस्टमर हमें इसे रिमूव करने के लिए एम्पलीफायर को दिया गया है। चलिए हम इसे कुछ नहीं करने वाले हैं, इस वायर को जो है दोस्तों रिमूव कर देंगे और इसकी जगह हम दूसरा नया लगा के देखेंगे। तो देख सकते हैं ये जो वायर है हमें आपस में टच करके देखते हैं और एम्पलीफायर पर हम लाइन भी दे करके देखेंगे। नहीं तो देख सकते हैं दोस्तों ये वायर जो है दोस्तों ये वॉल्यूम से रिमूव हो चुका है। हमें लगता है इस वॉल्यूम को ही रिमूव कर देने से अधिकतर अच्छी रहेंगी। तो सबसे पहले इस वॉल्यूम को जो देख सकते हैं दोस्तों ये पूरा लूज हो चुका है, ये वॉल्यूम ही हमारी ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों किसी भी कस्टमर को हम अच्छी ही काम करके देते हैं ताकि हमारे पास दोबारा ये एम्पलीफायर रिपेयर के लिए नहीं आए। तो दोस्तों बार बार अगर एक ही चीज़ खराबी होगी दोस्तों तो उस रीजन में जो दोस्तों कस्टमर भी थोड़ी नाराज़गी हो जाती है। इसीलिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इस वॉल्यूम को हम ओरिजिनल इसमें हम सेट करके आप सबको हम दिखाएंगे रिपेयर करके। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन दोस्तों अगर सीखना चाहते हैं एम्पलीफायर को रिपेयर करना चाहते हैं तो अंत तक वीडियो पर बने रहें। तो एम्पलीफायर का वॉल्यूम को सबसे पहले निकालने के लिए जो ऑक्स 2 का कॉर्ड लगा हुआ था उसे हम ओपन कर चुके हैं और उल्टा साइड में दोस्तों 2 स्क्रू लगी हुई है ढक्कन की तरह। चलिए हम दिखाते हैं दोस्तों, इसे सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं। दोस्तों एम्पलीफायर पर कभी भी दोस्तों पावर दे करके नहीं रखिएगा और उसके बाद काम नहीं करना है। पावर को हटा देना है और हटाने के बाद ही हमें जो दोस्तों एम्पलीफायर पर कोई भी सामान को टच करना है और काम करना है। नहीं तो दोस्तों शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। और ऐसे स्क्रू अगर आपकी खुलते खुलते दोस्तों अगर कहीं भी टच हो जाए तो उस रीजन में
जो समस्या आती है दोस्तों उससे दुगना समस्या एम्पलीफायर पर हो सकती है। तो ये दोनों स्क्रू को हम खोल चुके हैं और यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये जो ढक्कन है दोस्तों, इसे हमें बाहर जब तक नहीं निकालेंगे तब तक हम किसी भी वॉल्यूम को रिमूव नहीं कर पाएंगे। तो इस ढक्कन को हम बाहर निकाल चुके हैं। अब चलिए हम अच्छी तरह से इस एम्पलीफायर को हम नज़दीकी से दिखाएंगे दोस्तों। ये जो वॉल्यूम है ये पूरा सॉकेट समेत ये हिल रहा है, और इसे अगर अच्छी तरह से हम सॉकेट को नहीं लगाएंगे या तो वॉल्यूम को जब तक हम एक्सचेंज नहीं करेंगे दोस्तों तब तक ये वॉल्यूम हमारी जो है दोस्तों क्लियरली आवाज़ नहीं देगी और अच्छी भी वॉल्यूम ये क्वालिटी की नहीं निकाल पाएगी। इसलिए हम इसमें हम ओरिजिनल क्वालिटी की वॉल्यूम को हम लगा के आप सबको हम चेक करके दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं ये जो इसमें एक पैच लगी हुई है, इसे अब सबसे पहले हम खोलेंगे और बाहर निकालने के बाद हम इसमें देखेंगे दोस्तों कितने नंबर की इसमें टीसी वॉल्यूम लगी हुई है, और सेम वैल्यू को हम आपको हम लगा के दिखाएंगे और इस एम्पलीफायर को हम रिपेयर करके दिखाएंगे। तो दोस्तों एम्पलीफायर से रिलेटेड और इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड कुछ भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल पाएगा। अगर कोई भी मैकेनिक का काम सीखना चाहते हैं दोस्तों तो केवल एक ही चैनल है दोस्तों, कुमार रिपेयरिंग हाउस में आप सब ऐड कर लीजिए। चैनल को जो है दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन घंटी जो है दोस्तों ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि हमारे द्वारा वीडियो हर एक क्वालिटी की वीडियो आपको देखने को मिल पाएगा। क्योंकि हमारे चैनल पर जो दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक से हर वीडियो एक ही चैनल पर आपको देखने को मिल पाएगा, आपको दूसरे चैनल पर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हम इस वॉल्यूम को जो है दोस्तों रिमूव करेंगे। हम पहले देख चुके हैं इसमें जो सॉकेट है दोस्तों लगा हुआ, ये पूरा सर्किट बोर्ड से ही हिल रहा है, जिसकी वजह से एम्पलीफायर पर नो साउंड की समस्या आई है। तो दोस्तों नो साउंड की जो समस्या आती है दोस्तों, अधिकतर अगर हमारी किसी भी वॉल्यूम ख़राब हो जाती है या तो दोस्तों टीसी वॉल्यूम आपस में जो है दोस्तों उसका सॉकेट ही टूट जाता है, तो उस रीजन में भी हमारी नो साउंड की समस्या एम्पलीफायर पर आ जाती है। और दोस्तों अगर मॉसफेट ख़राब हो जाती है तो दूसरे रीजन कुछ दूसरा ही देखने को मिलता है। लेकिन इस एम्पलीफायर पर चलिए हम चेक करके देखते हैं। हमें मास्टर वॉल्यूम जो है दोस्तों ये एक सॉकेट टूटा हुआ दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें मास्टर वॉल्यूम चेंज जो सेम नंबर का है दोस्तों उसे हम ला चुके हैं। अब इसमें चलिए हम इस सॉकेट को जो है दोस्तों पहले हम यहाँ से जो पिन लगी हुई रहते हैं कनेक्शन की पिन, उसे हमें रिमूव करना है। ध्यानपूर्वक से करना है दोस्तों, कहीं भी शॉर्ट सर्किट नहीं करना है। अब चलिए अंदर की तरफ हम इस सॉकेट को ही पूरा निकालेंगे बाहर, और चलिए हम आप सबको दिखाएंगे। ये जो वॉल्यूम है इसका सॉकेट जो है दोस्तों दोनों टांग हमें ग्राउंड के साथ टच किया हुआ रहता है, लेकिन हम टीसी वॉल्यूम का जो नॉब होता है इसे हम उखाड़ लेंगे, ठीक है। चलिए कैसे रिपेयर कर पाते हैं दोस्तों आप सबको हम दिखाने की कोशिश करते हैं दोस्तों। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन स्किप ना कीजिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिए। और देख सकते हैं दोस्तों ये जो वॉल्यूम है इसे हम सॉकेट समेत हम निकाल चुके हैं, और ये वॉल्यूम का नंबर देख सकते हैं दोस्तों, ये 10K का ये वॉल्यूम है, ठीक है। और एम्पलीफायर का ये वॉल्यूम देख सकते हो तो पूरा फ्री हो चुका है। ये वॉल्यूम को अगर हम सेट भी कर देंगे दोस्तों और कस्टमर को दे देंगे तो ये सही नहीं रहेगा। और देख सकते हैं हमारे पास जो वॉल्यूम है दोस्तों ये फिलिप्स कंपनी की है, और ये ओरिजिनल वॉल्यूम हम इसमें सेट करने वाले हैं। तो चलिए सेम हम इस हेडसिंग के साथ जो है दोस्तों कनेक्ट कर देंगे और इसे सॉकेट समेत। तो इस टीसी वॉल्यूम में जो पेच थे दोस्तों, 2 पेच हम इसमें लगा चुके हैं ताकि ये बार बार खुल ना जाए। तो चलिए इसकी हम कनेक्शन कर लेते हैं और उसके बाद हम एम्पलीफायर पर पावर दे करके टेस्ट करके देखते हैं। चलिए एम्पलीफायर पर पावर देते हैं दोस्तों, और इसमें हम मोबाइल कोड को भी हम लगा के एक बार ट्राई करते हैं।
आउटपुट पर हम एक बॉक्स की सप्लाई को जोड़ते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये एम्पलीफायर वॉल्यूम टीसी वॉल्यूम ख़राब होने की वजह से ये एम्पलीफायर नहीं बज रही थी। अब ये नो साउंड की प्रॉब्लम जो थी दोस्तों ये सॉल्व हो चुका है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलें।